बहुत बढ़िया, बजाते चलो बजाते चलो। सफ़र का मज़ा मंजिल में नहीं रास्तों में होता है, ये तो सबने डायलॉग सुना। सो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नए व्लॉग में। और अभी आप माइक से सुन रहे हैं, मेरा मैं यूज़ कर रहा हूँ मानो AU400। सो गाइस, आई होप कि आपने अपना मोटो व्लॉगिंग सेटअप पूरा कंप्लीट कर लिया होगा। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है अपने मोटो व्लॉगिंग सेटअप में तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे DM कर सकते हैं, या फिर वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप मुझे बता सकते हैं कोई प्रॉब्लम आती है। तो मैं यही कहूँगा कि आप मुझे इंस्टाग्राम पे DM करें, ताकि मैं वहाँ पे एक्टिव रहता हूँ इंस्टाग्राम पे। तो आप मुझे 1 to 1 में आपसे बात कर सकता हूँ। आप कभी भी किसी भी टाइम मुझे मैसेज कर सकते हो, मैं रिप्लाई कर सकता हूँ आसानी से, क्योंकि मैं इंस्टाग्राम पे ज़्यादा एक्टिव रहता हूँ हमेशा। दोस्तों, आप मेरी जो ऑडियो सुन रहे होगे उसमें समटाइम्स आपको कुछ एयर की भी आवाज़ आ रही होगी। ऑडियो में एयर, जैसे कि अब मैं बोल रहा हूँ ना, तो समटाइम माइक में क्या है, मेरे मुंह से हवा निकलती है, तो वो भी रिकॉर्ड जाती है, तो उससे समटाइम्स बहुत अनोइंग लगता है। तो उससे बचने के लिए मैं आपको एक ट्रिक बताने वाला हूँ कि आप ऐसा क्या करेंगे जिससे आपका ऑडियो और क्लियर आएगा। दोस्तों, बेटर वीडियो के लिए ना एक बेस्ट ऑडियो होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपका वीडियो कितना भी अच्छा बना लो, लेकिन अगर ऑडियो आपकी अच्छी नहीं ना, तो उतना देखने में मज़ा नहीं आता वीडियो को। तो मैं आपको बताने वाला हूँ, इस वीडियो के एंड में बताऊँगा आपको ऐसा क्या ट्रिक करना चाहिए जिससे आपका ऑडियो और क्लियर और क्रिस्प आएगा, ताकि आपकी वीडियो और अच्छी बनेगी। जितने लोग भी जो बिगनर है ना, जिनके पास मतलब बजट नहीं है कैमरा लेने का, एक्शन कैमरा, चाहे वो GoPro हो, चाहे वो Insta360 हो, तो वो मोबाइल से भी व्लॉगिंग कर सकते हैं आसानी से। आप अपने चिन माउंट में एक क्लैंप आता है, मोबाइल का होल्डर आता है, वो आप लगा दीजिए और अपने मोबाइल को लगा दीजिए। आपके पास कोई भी मोबाइल हो, ज़रूरी नहीं है कि आपको iPhone लेना है, आपको महंगे मोबाइल लेने हैं। आपके पास जो भी फ़ोन हो ना, जिस रेंज का भी फ़ोन हो, उसका सब में, क्योंकि आजकल जितने भी हैंडसेट आ रहे हैं ना, सब में कैमरा इतना बहुत अच्छा होता है, और उसमें एक इनबिल्ट स्टेबलाइजेशन भी होता है, ताकि आपकी वीडियो जो है स्टिल रहेगी, कोई प्रॉब्लम ना आएगी। तो आपके पास जो भी फ़ोन है ना, उसको भी यूज़ कर सकते हैं। जो बिगनर्स हैं उनके लिए, जिनके पास बजट इतना नहीं है कि वो प्रॉपर एकदम एक्शन कैमरा ले सके, चाहे वो इंस्टा हो, चाहे GoPro हो, चाहे कोई भी एक्शन कैमरा हो, तो वो मोबाइल से ही व्लॉगिंग कर सकते हैं। यूट्यूबर बनने के लिए ना आपको ज़रूरी नहीं है कि आपके पास सारे इक्विपमेंट्स हो, आपके पास कि अच्छा सा कैमरा होना चाहिए, बहुत बढ़िया हेलमेट होना चाहिए। आपके पास जो हेलमेट है, कोशिश करिए कि आपके पास चिन वाला हेलमेट हो, जिसमें आप अपने मोबाइल को होल्ड करेंगे, या फिर एक्शन कैमरा यूज़ करते हैं तो आप एक्शन कैमरा को यूज़ कर सकते हैं। तो ज़रूरी नहीं है आपको सब कुछ सारे महंगे एक्सेसरीज लेने पड़ेंगे, हेलमेट लेना पड़ेगा महंगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। जो है आपके पास उससे आप वीडियो बनाइए, अपना यूट्यूब जर्नी स्टार्ट कर दीजिए आज से ही। गाइस, आप देख सकते हैं व्यू। तो दोस्तों, आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लग रही होगी। कमेंट सेक्शन में बताओ ना भाई लोग। हाँ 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 हाँ, बहुत बढ़िया, बजाते चलो। स्पीड है हमारी 60 km/h की। गैस, बेस्ट वीडियो के लिए एक बेस्ट ऑडियो होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप भी मोटो व्लॉगिंग करते हैं तो आपको भी ये प्रॉब्लम आती होगी। दोस्तों, आप जैसे कि मेरे वीडियो में देखा कि मैं जब बोल रहा था तो मेरे मुंह से एयर भी निकल रहा था, तो वो भी रिकॉर्ड हो रहा था, तो बहुत ज़्यादा एनोइंग लगता है समटाइम। तो उससे बचने के लिए मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको क्या करना चाहिए। तो दोस्तों, चलिए आपको बताते हैं कि कैसे अपने वॉइस को और भी क्लियर और भी क्रिस्प बना सकेंगे। दोस्तों, आपके पास ये होना चाहिए, ये जो फर आता है ना, ये विंड को रोकता है, जो भी एयर होती है। जैसे हम जब माइक से रिकॉर्ड करते हैं तो मुंह से एयर भी निकलता है, तो उससे बचने के लिए आपको ऐसा फर आपको लेना पड़ेगा, जो आपके माइक में आपको ऊपर लगाना पड़ेगा। तो माइक में जब ये ऊपर लगा देंगे तो आपका जो विंड है ना, जो आप जैसे आप माइक से रिकॉर्ड कर रहे हो, आपके मुंह से जो एयर निकलता है, तो वो बहुत कम हो जाएगी। तो आपकी ऑडियो और क्लियर और क्रिस्प आएगी और बेटर वीडियो आपका बनेगा। तो कोशिश करिए कि आपको ये बहुत सस्ता मिलता है, मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा, वहाँ से आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं। अपने माइक में जहाँ भी आप चिन माउंट, जहाँ पे आपका माइक है ना, वहाँ पे उसके ऊपर आप ये लगा दीजिए। इससे आपकी नॉइस कम हो जाएगी और आपका ऑडियो और बेटर हो जाएगा। सो गाइस, कुछ इस तरह का फर आपको मिल जाएगा, जो कि आपके नॉइस को रिड्यूस कर देगा। जब भी आप आवाज़ रिकॉर्ड करते हो, माइक से बोलते हो ना, तो जो एयर निकलता है ना, उसको भी रिड्यूस कर देगा। तो इस तरह का फर आपको अपने माइक के ऊपर लगाना होगा। ये आपको अमेजॉन या फ्लिपकार्ट पे इजीली मिल जाएगा, आप वहाँ से जाके चेकआउट कर सकते हैं। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, वहाँ से अभी आप चेकआउट कर सकते हैं। इसमें बहुत सारे क्वालिटीज़ आती है, आपको सस्ता भी मिल जाएगा, आपको महंगा भी मिल जाएगा, तो आप अपने बजट के अकॉर्डिंग उसको ले सकते हैं। ये बेसिकली काम करता है, जो भी नॉइस होती है ना, उसको काफ़ी हद तक रिड्यूस करता है। इससे आपकी ऑडियो और क्लियर आएगी। तो ये अपने माइक पर जरूर लगाएं। तो गाइस, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आ रही होगी। ऐसे और वीडियो देखने के चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, चैनल पर नए हैं तो, क्योंकि मैं अपने चैनल पर लाता हूँ मोटो व्लॉगिंग से कंटेंट और ट्रैवलिंग वीडियो, वो भी आपके लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू सो मच।